बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, यहाँ पर आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुई। इस वीडियो में हम बात करेंगे पुरानी से पुरानी खांसी या सर्दियों के मौसम में जो है जहाँ सर्दी आ जाती है वहाँ खांसी जो है वो भी काफ़ी डिस्टर्ब करती है। तो खांसी जो है ये ज़्यादा खांसी की वजह से जो है बंदा ना तो कुछ बेहतर तरीके से खा पी सकता है, ना किसी से बात कर सकता है और ना ही स्पेशली बंदा रात को नींद ले सकता है, क्योंकि खांसी आने की वजह से बंदे की आंख भी बार बार खुलती है। तो यहाँ पे मैं आपके लिए खांसी के लिए बड़ा आसान सा टोटका, आसान सी रेमेडी लेकर आई हूं, जिसके इस्तेमाल से आप पुरानी से पुरानी खांसी जो है उससे भी आपकी जान छूट जाएगी। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, सबसे पहले आप क्या करें कि अदरक जो है उसको सिलबट्टे पे अच्छी तरीके से पीस लें और पीसने के बाद उसका रस जो है वो अलग से ले लें। रस यानी रस निकाल लें और रस निकाल कर इस रस को इसके अंदर आप जो है शहद शामिल करें। 1 चम्मच यानी शहद है तो 1 ही चम्मच उसके अंदर जो है अदरक का रस निकाल कर इसको मिक्स करके आप खा लें। लेकिन कोशिश करनी है कि खाने के बाद जो है आपने पानी वगैरह नहीं पीना, कम से कम आधा घंटा इसका आपने इंतज़ार करना है। और इसके बाद अगर आप शाम को सोने से पहले ही अमल करते हैं तो ये कुछ दिन के करने से ही आपकी खांसी से जान छूट जाएगी और आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी। यहाँ पे एक दूसरी रेमेडी भी है कि आप क्या करें कि 1 से 1.5 कप पानी लें और उसके अंदर अदरक के जो है छोटे से 1 इंच 1.5 इंच के 2 पीस डालें और साथ 3 से 4 अदद जो है वो काली मिर्च, कोशिश करें इसको हल्का सा क्रश कर लें, वो भी इसके अंदर डालें, यानी आधा का चम्मच सफ़ूफ पंजे काली मिर्च का वो डालें और थोड़ा सा खुश्क धनिया डाल लें। अब इसको और हस्बे ज़रूरत जो है उसके अंदर चीनी को शामिल कर लें। अब इसको हल्की आंच पे इतना पकाएं कि अगर 1.5 कप है तो उसमें पीछे आपके पास कप से भी थोड़ा कम यानी कप के करीब आपके पास जो है वो कावा सा लिक्विड सा ये तैयार हो जाए। फिर इसको छलनी से छानें और छानने के बाद आप इस मिक्सचर को पी डालें। और अगर आपके पास घर में नींबू मौजूद है तो कोशिश करें कि नींबू के भी 2 से 3 ड्रॉप इसके अंदर डाल लें। तो ऐसा करने से अगर आप रूटीन में इसको सुबह उठते हुए या रात को सोने से पहले इस कावे को बनाकर आप पीते हैं तो आप देखिएगा कि बहुत जल्द आपकी जो है खांसी से जान छूट जाएगी और आपकी सर्दियाँ जो है, जिन लोगों को सर्दियों में ये खांसी वगैरह का मसला होता है तो वो लोग भी काफ़ी इजी हो जाएंगे। तो इन रेमडीज़ को ज़रूर आजमाएं अपने ऊपर या आपके प्यारों में से किसी के साथ ये मसला है तो इसको अपनाएं और मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।